पंछियों की भयानक आवाजें जो कि आपका दिमाग हिला के रख देंगी। नंबर 3 लायर बर्ड। इसकी आवाज को तो समझना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि ये बहुत तरीके की आवाज निकालता है, एक कैमरे से लेकर बच्चे की रोने की आवाज तक। नंबर 2 लून। ये समुद्र पर तैरने वाली एक बर्ड है, पर अगर आपने इसकी आवाज रात में सुन ली तो आपकी पैंट गीली हो जाएगी तेरी, गीली। यकीन नहीं होता तो इसकी आवाज को जरा एक बार सुन के देखो। नंबर 1 सूबिल बर्ड, जिसे दुनिया का सबसे बेवकूफ पक्षी माना जाता है। ये डायनासोर के जैसे दिखने वाला पक्षी देखने में जितना खतरनाक है, इसकी आवाज उससे भी कई गुना ज्यादा खतरनाक है क्योंकि ये तो सीधा मशीन गन ही चलाता है।